रात को जंगल के रास्ते मैं अपने घर की तरफ जा रहा था, लेकिन तभी मुझे जंगल के बीचों बीच एक कार दिखाई दी। और ये कोई मामूली कार नहीं थी, बल्कि ये एक सुपर कार थी। और सुपर कार तो हमारे शहर में बहुत महंगी मिलती हैं, तो इसीलिए मैं भी उस कार को लेके अपने घर की तरफ आ गया। लेकिन तभी अचानक वो कार अपने आप ही चलने लगी और उस कार ने काफी सारे लोगों को मार दिया। और जब मैंने इस कार के ब्रेक लगाने की कोशिश की तो इसके ब्रेक भी काम नहीं कर रहे थे। तो इसके बाद मैंने चलती गाड़ी से कूद मार दी। और इसके बाद मेरे साथ क्या हुआ, अगर आपको देखना है तो इस पे हमारी पूरी